ये माशाल्लाह टोटल जो है ना 20 बकरे हैं, 21 है माशाल्लाह। ये देखें आप, सारे बड़े साइज में और बहुत ज़बरदस्त बकरे हैं। उतने कर यार उठे सारे इकट्ठे कर, ये सारे मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह खड़े हैं। बिल्कुल 21 बकरे हैं सारे टोटल। ये चीज़ें देखें माशाल्लाह, सारे ज़बरदस्त हैं। 2019 के हैं सारे, इसी कुर्बानी के हैं। इसमें 2 दांत और खीरे रले मिले हैं सारे। यारी को पड़ते घर वजनी बकरे माशाल्लाह, अच्छे बकरे हैं सारे।